आज तो चिकन बिरयानी बनाऊंगा, मुर्गे को पकाऊंगा, चिकन बिरयानी बनाऊंगा। अरे बेटा पकड़ा गया, अब कहाँ जाएगा? तेरे तो कबाब बनेगा रात में। आहा हा, अब तेरे को दिखाता हूँ अपना मजा। अबे सिल कबाब को दिखा देता हूँ। अबे मोटी गेंडी सो रही है। अबे उठ मोटी गेंडी, देख मैं तेरे लिए क्या लाया हूँ। ऐसे न उठ रही, चल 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 निकल के अकेले खा लेता हूँ। बेटा विनोद अभी कहाँ जा रहा है? रुक, तेरे को मैं बताती हूँ, जल्दी तरह जल्दी तरह। मोटी भैंसी ने जो मेरे साथ किया उसको देखने से पहले हे प्रभु, जो मेरी वीडियो को देख रहा है उसके माँ बाप की उम्र 10 गुना बढ़ा देना। लेकिन करना क्या पड़ेगा? वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में हर हर महादेव लिखना पड़ेगा। अबे मोटे, अब तेरे को पता चला क्या होता है मुर्गा बनाने का अंजाम? अब तू नाच मुर्गा डांस करके मुझे दिखाते रहा रात भर। अबे मोटे गेंडे कुकड़ू कुक है, तेरा बाप बोलेगा।